प्रणाम. फिलोसॉफी ऑप्शनल पेपर 1 लेक्चर नंबर 13 पिक्चर थियरी एंड लॉजिकल पॉजिटिविज्म. टुडे वी विल टॉक अबाउट वन पर्टिकुलर फिलोसोफर विटगेंस्टाइन. विटगेंस्टाइन ही वॉज बॉर्न इन ऑस्ट्रिया जर्मनी एंड ही हैड अ थियरी विच कंप्लीटली वेंट ऑपोजिट टू वॉट द अदर्स हैड सेड बिफोर हिम. हिज मेन ऑब्जेक्टिव वॉज टू स्टार्ट टू सॉल्व all problems pertaining to philosophy. His objective was to have one single theory which would solve every philosophical problem, right? The philosopher we are talking about is of course Ludwig Wittgenstein. His works were so enormous that the entire Wittgenstein philosophy is divided into three: early, middle and later, though some people don't talk about middle. Some people say it's only early and later. And the best part is, whatever he said in the later part, that was mostly in opposition to what he had said in the early Wittgenstein part. So this is the philosopher we are going to take a look at. Secondly, we are also going to take a look at one major theory which developed in the 1920s roughly, and that is the theory of logical positivism, right? So we'll start with Ludwig Wittgenstein. Please write down. As we do, we'll write down a short introduction of the philosopher Ludwig Wittgenstein into bracket 1889 to 1951. Was an Austrian British philosopher. Ludwig Wittgenstein, 1889 to 1951, was an Austrian-British philosopher. He is considered to be the most influential philosopher of the 20th century. The most influential philosopher of the 20th century. His philosophy is often divided into an early period. His philosophy is often divided into an early period exemplified by the Tractatus. Tractatus. And a later period articulated in his work Philosophical Investigations. Philosophical Investigations. The early Wittgenstein phase talks about a logical relationship between propositions and the world. And gives an account of the logic underlying this relationship. मतलब हमारे जो सब प्रपोजिशंस है उसमें और एक्चुअल दुनिया में रिलेशनशिप क्या है, राइट? और ये रिलेशनशिप जो है इसके पीछे का लॉजिक क्या है. मेजर हेडिंग दीजिए. अगला मेजर हेडिंग, पिक्चर थियरी ऑफ मीनिंग. इन द ट्रैक्टेटस, ब्रैकेट में लिखिए
written in 1921 in the German language, in the Tractatus, written in 1921 in the German language. Wittgenstein asserted that in order to describe reality, logic is necessary but not sufficient. समझेंगे हम ये सब चीज समझेंगे. Logic is necessary but not sufficient. सब हेडिंग दीजिए मेन थीसिस. पिक्चर थियरी ऑफ मीनिंग जो था उसका मेन थीसिस क्या था लिखिए. द स्ट्रक्चर ऑफ लैंग्वेज The structure of language consists of complex propositions which can be broken down into atomic propositions. ये तो हमने देखा था. Sentences, atomic sentences, general facts, Bertrand Russell. और आपको याद रखना पड़ेगा कि Wittgenstein was a disciple of Bertrand Russell. Bertrand Russell इसके teacher थे. तो ऑब्वियसली इनके फिलोसॉफी में बर्ट्रैंड रसेल की छाप आपको कहीं ना कहीं दिखाई जरूर देगी. कंसिस्ट ऑफ कॉम्प्लेक्स प्रपोजिशंस विच कैन बी ब्रोकन डाउन इनटू एटॉमिक प्रपोजिशंस. एटॉमिक प्रपोजिशंस कंसिस्ट ऑफ नेम्स. एटॉमिक प्रपोजिशंस कंसिस्ट ऑफ नेम्स. अब मैं एक आपको सिंपल एग्जांपल देता हूं जो एग्जांपल हमको पूरी पिक्चर थियरी के थ्रू लेके जाएगा. एक मिनट, लेट मी गिव यू अ प्रॉपर सेंटेंस. अ ग्लास ऑफ वॉटर is kept on the table. A glass of water is kept on the table. What is basically Wittgenstein's picture theory? सबसे पहले ये कॉम्प्लेक्स प्रपोजिशन है. कॉम्प्लेक्स प्रपोजिशन क्यों है? सिंपल नेम्स हैं. ग्लास of water is kept on the table. ठीक है, तो ये एक्चुअली एक प्रपोजिशन है जिसमें बहुत सारे एटॉमिक प्रपोजिशंस है. एटॉमिक प्रपोजिशंस क्या है? ग्लास ऑफ वॉटर केप्ट ऑन द टेबल. केप्ट टेबल, ग्लास वॉटर केप्ट टेबल, ये आपके नेम्स हैं. These are atomic sentences. There is a glass. The glass is filled with water. It has been kept on the table. Clear? ये सब atomic sentences जो हैं, atomic ideas जो हैं, उनको combine करके, atomic propositions जो हैं, उनको combine करके, मैंने एक complex proposition बनाया है. Okay? Wittgenstein का ये कहना है that as soon as somebody says a glass of water is kept on the table, मैंने बोला, आपने सुना, तो आप immediately आपका mind जो है इसको एक picture के form में absorb कर रहा है. इसको एक picture के form में absorb कर रहा है. Picture का form मतलब आपने ऐसा एक टेबल पिक्चर किया है जिसके ऊपर ऐसा एक ग्लास रखा हुआ है. आपके दिमाग में यह पिक्चर जा रहा है.
अलग अलग स्टेटमेंट्स नहीं जा रहे हैं, ठीक है। अब आप ये पिक्चर अगर ध्यान से देखेंगे तो इसमें आपको ये सारे एटॉमिक प्रपोजिशंस दिखेंगे। ग्लास दिख रहा है, वाटर दिख रहा है, इट इज रेस्टिंग ऑन द टेबल ये दिख रहा है, और टेबल दिख रहा है। दिस इज द टेबल, दिस इज द ग्लास एंड दिस इज वाटर। वो सब छोड़ दीजिए, सेंसेशन परसेप्शन कोई पॉइंट नहीं है। एज सून एज यू लिसन टू समथिंग, इट डज नॉट गो इन टू योर माइंड इन द फॉर्म ऑफ लैंग्वेज, इट गोज इन टू योर माइंड इन द फॉर्म ऑफ अ पिक्चर, एंड दैट इज द पिक्चर थियरी। लिखिए आगे, एटॉमिक प्रपोजिशंस कंसिस्ट ऑफ नेम्स, ये लिख लिया आपने। अगला पॉइंट लिखिए, द लैंग्वेज टू वर्ल्ड कनेक्शन इज अ पिक्चरिंग रिलेशन, द लैंग्वेज टू वर्ल्ड कनेक्शन इज अ पिक्चरिंग रिलेशन, हेंस व्हेन वन थिंक्स ऑफ फैक्ट्स इन द वर्ल्ड, हेंस व्हेन वन थिंक्स ऑफ फैक्ट्स इन द वर्ल्ड, वन पिक्चर्स दीज फैक्ट्स, वन पिक्चर्स दीज फैक्ट्स। ओके, अब इसमें लिखिए द सेवन बेसिक प्रपोजिशंस ऑफ विटगेंस्टाइन, ये है पिक्चर थ्योरी। इस पर हम अभी थोड़ी देर बाद आएंगे, थोड़ी देर में हम पहले विटगेंस्टाइन का मेटाफिजिक्स समझने की कोशिश करेंगे। सेवन बेसिक प्रपोजिशंस ऑफ विटगेंस्टाइन, सबसे पहले लिखिए ये प्रपोजिशंस, आप सिर्फ लिखिए, इसके बाद हम जब इनको मेटाफिजिक्स के फॉर्म में डिस्कस करेंगे तो ये क्लियर हो जाएगा। नंबर वन, द वर्ल्ड इज एवरीथिंग दैट इज द केस, फर्स्ट स्टेटमेंट, फर्स्ट प्रपोजिशन, द वर्ल्ड। ये सात प्रपोजिशन वैसे के वैसे उन्होंने ट्रैक्टेक्टस में दिए हैं, और इन्होंने ट्रैक्टेक्टस में फिर उसको एक्सप्लेन भी किया है। 1.1 मतलब पहले का पहला एक्सप्लेनेशन, 1.11 मतलब पहले के पहले एक्सप्लेनेशन का पहला एक्सप्लेनेशन। तो इस तरह से ट्रैक्टेक्टस भी पूरा एक साइंटिफिकली और लॉजिकली अरेंज्ड है, राइट। लिखिए, द वर्ल्ड इज एवरीथिंग दैट इज द केस, और रिमेंबर जर्मन में लिख के इंग्लिश में ट्रांसलेट किया इसलिए लिंग्विस्टिक्स थोड़ी गड़बड़ भी है। सेकंड, व्हाट इज द केस कॉमा द फैक्ट कॉमा इज एग्जिस्टेंस ऑफ एटॉमिक फैक्ट्स, मतलब व्हाट इज द वर्ल्ड इज एग्जिस्टेंस ऑफ एटॉमिक फैक्ट्स। थर्ड, लॉजिकल पिक्चर ऑफ द फैक्ट्स इज द थॉट, समझ में आया, द लॉजिकल पिक्चर ऑफ द फैक्ट्स इज द थॉट। जैसा ग्लास, इसका लॉजिकल पिक्चर बना, वाटर इसका लॉजिकल पिक्चर बना, टेबल इसका लॉजिकल पिक्चर बना, द लॉजिकल पिक्चर ऑफ द फैक्ट्स इज द थॉट। थॉट लीड्स टू सिग्निफिकेंट प्रपोजिशन, थॉट लीड्स टू सिग्निफिकेंट प्रपोजिशन। फिफ्थ, प्रपोजिशंस आर ट्रूथ फंक्शंस ऑफ एलिमेंटरी प्रपोजिशंस, प्रपोजिशंस आर ट्रूथ फंक्शंस ऑफ एलिमेंटरी प्रपोजिशंस। एलिमेंट्री प्रपोजिशंस क्या है, दिस इज अ ग्लास, दिस इज वाटर, दिस इज टेबल, ये एलिमेंट्री प्रपोजिशंस है। इनका ट्रूथ फंक्शन क्या होगा, एक जनरल प्रपोजिशन।
There is a general form of proposition. Point number six. There is a general form of proposition. And point number seven, whereof one cannot speak, comma, whereof one cannot speak, comma, thereof one must be silent. Whereof one cannot speak, comma, thereof one must be silent. इसका मतलब है, अगर आप कोई चीज के बारे में बात नहीं कर सकते हो तो उस चीज के बारे में बात नहीं करना. राइट right? इसका सिग्निफिकेंस समझेगा आपको. तो दीज आर द सेवन बेसिक प्रपोजिशन. हम पिक्चर थियरी में ही है. लिखिए आगे, द मेटाफिजिक्स ऑफ विटगेंस्टाइन. थोड़ा सा एक कॉन्ट्रेडिक्टरी टर्म है बट फिर भी, द मेटाफिजिक्स ऑफ विटगेंस्टाइन. नंबर वन, दुनिया के बारे में विटगेंस्टाइन ने क्या बोला है ये हम अभी समझने की कोशिश करते हैं. पॉइंट नंबर वन है इनका, द वर्ल्ड कंसिस्ट ऑफ फैक्ट्स. द वर्ल्ड कंसिस्ट ऑफ फैक्ट्स. अब फैक्ट्स क्या है? दो टाइप के हैं. फर्स्ट, ट्रेडिशनल थॉट. ठीक है. एंड सेकंड, ऑब्जेक्ट्स. Made up of atoms. तो when he says the world consists of facts, किन तथ्यों के बारे में बात की जा रही है? सबसे पहला traditional thought, जो सोच चली आ रही है वो, और दूसरा objects made up of atoms, अलग अलग वस्तुएं अणु से जो बनी हुई हैं. अब इसका further explanation, point number two. Facts are state of affairs. What are facts? State of affairs. मतलब परिस्थिति, वर्तमान में परिस्थिति क्या है. Facts are states of affairs. And states of affairs are, sorry, एरो रिवर्स बनना चाहिए. फैक्ट्स ऑफ स्टेट ऑफ अफेयर्स आर कॉम्बिनेशन ऑफ ऑब्जेक्ट्स. समझ में आ रहा है फ्लो? समझ में आ रहा है? छोटे छोटे ऑब्जेक्ट्स हैं जिनके एटम होते हैं. बेस्ड ऑन ट्रेडिशनल थॉट एंड सम अदर लॉ विच वील सी, दे आर कंबाइंड. And this combination of objects represents state of affairs. And the world consists of many such state of affairs. Are we clear? Okay, agla point likhiye. Objects have various properties. Objects have various properties and they combine according to their logical internal properties. तो हर ऑब्जेक्ट के बहुत सारे प्रॉपर्टीज होती हैं और इंटरनल प्रॉपर्टीज जो है ऑब्जेक्ट की, उसमें जो लॉजिक है उसके आधार पर वो कंबाइन करके क्या बनाते हैं? स्टेट ऑफ अफेयर्स. दस
अगला पॉइंट, स्टेट ऑफ अफेयर्स इज इनहेरेंटली कॉम्प्लेक्स. स्टेट ऑफ अफेयर्स आर इनहेरेंटली कॉम्प्लेक्स. अब देखिए, मैंने बोला अ ग्लास ऑफ वाटर इज केप्ट ऑन द टेबल. इसमें सारे एलिमेंट जरूरी नहीं है ना, मैं वाटर और टेबल ही कंबाइन करा सिर्फ और ग्लास को छोड़ दिया, तो ये टेबल के ऊपर पूरा पानी रहेगा और टेबल गीला रहेगा. दिस इज अ डिफरेंट स्टेट ऑफ अफेयर्स. बराबर है? ग्लास में पानी भर के टेबल पे रखा, दिस इज अ डिफरेंट स्टेट ऑफ अफेयर्स. क्लियर? ओके. सपोज पानी लिमिटेड है और उतना ही है जो एक ग्लास में आएगा, तो जब मैंने वो ग्लास में पानी डाला और उसको टेबल में रखा, ठीक है, तो पानी टेबल पे है बिना ग्लास के, ये पॉसिबिलिटी एलिमिनेट हो गई. पोटेंशियल अभी भी है, पोटेंशियल अभी भी है, लेकिन एक्चुअल में है क्या? नहीं है. गॉट द आइडिया? तो स्टेट ऑफ अफेयर्स एक होता है एक्चुअल, जो एक्चुअली है. दूसरा होता है पॉसिबल, जो हो सकता है और शायद होगा लेकिन अभी नहीं हुआ है. तो व्हेन आई से स्टेट ऑफ अफेयर्स, इसका मतलब सिर्फ एक्चुअल स्टेट ऑफ अफेयर्स नहीं है, इसका मतलब जो पॉसिबल स्टेट ऑफ अफेयर्स हैं वो भी इसमें इंक्लूडेड हैं. तो लिख लीजिए, दस स्टेट ऑफ अफेयर्स आर इनहेरेंटली कॉम्प्लेक्स. ये आपने लिख लिया. उसी पॉइंट में अगला सेंटेंस, दे आर आइदर एक्चुअल और पॉसिबल. दे आर आइदर एक्चुअल और पॉसिबल. द टोटैलिटी ऑफ द स्टेट ऑफ अफेयर्स, अगला पॉइंट, द टोटैलिटी ऑफ द स्टेट ऑफ अफेयर्स, ब्रैकेट में लिखिए एक्चुअल प्लस पॉसिबल. द टोटैलिटी ऑफ द स्टेट ऑफ अफेयर्स, ब्रैकेट में लिखिए एक्चुअल प्लस पॉसिबल, मेक्स अप द होल ऑफ रियलिटी. मेक्स अप द होल ऑफ रियलिटी. वर्ल्ड इज इक्वल टू वर्ल्ड, या आखिरी है इक्वल टू स्टेट ऑफ अफेयर्स दैट एग्जिस्ट. वर्ल्ड इक्वल टू स्टेट ऑफ अफेयर्स दैट एग्जिस्ट. जो बहुत ध्यान से सुन रहे हैं उनको एक फर्क दिखा होगा रियलिटी और वर्ल्ड में. रियलिटी में एक्चुअल स्टेट ऑफ अफेयर्स प्लस पॉसिबल स्टेट ऑफ अफेयर्स इंक्लूड होते हैं, वर्ल्ड में सिर्फ एक्चुअल स्टेट ऑफ अफेयर्स ही आते हैं. दैट मीन्स विटगेंस्टाइन इंप्लाइज इनडायरेक्टली दैट रियलिटी इज मच बिगर देन द वर्ल्ड, बिकॉज वॉट यू सी इन द वर्ल्ड इज जस्ट द एग्जिस्टिंग स्टेट ऑफ अफेयर्स, एक्चुअल स्टेट ऑफ अफेयर्स. यू नेवर सी द पॉसिबल स्टेट ऑफ अफेयर्स. देन यू कम टू द क्वेश्चन, कैन अ पॉसिबल स्टेट ऑफ अफेयर्स बी रिप्रेजेंटेड बाय अ पिक्चर? कैन अ पॉसिबल स्टेट ऑफ अफेयर्स बी रिप्रेजेंटेड बाय अ पिक्चर? यस, दे कैन बी. देयरफॉर द पिक्चर थियरी इज अबाउट रियलिटी, नॉट अबाउट द वर्ल्ड. ओके, लिखिए आगे. एक छोटा सा टेबल बनाइए, आई होप यू आर विथ मी ऑन दिस. ठीक है, अभी फिलोसॉफी एज आई सेड धीरे धीरे आसान होती जाएगी. वी आर ऑलमोस्ट इन द कंक्लूडिंग पार्ट ऑफ वेस्टर्न फिलोसॉफी. आई थिंक इसके बाद और 3 से 4 लेक्चर में आपका वेस्टर्न फिलोसॉफी कंप्लीट हो जाना चाहिए. तो एक टेबल बनाइए, मोड ऑफ रियलिटी, मोड ऑफ रियलिटी
मतलब जो आपको दुनिया में दिख रहा है वो हो गया मोड ऑफ रियलिटी और पिक्चर। इसको आप इस चीज से, मैंने जो पिक्चर बनाया था उसके साथ कोरिलेट करने की कोशिश कीजिएगा। मोड ऑफ रियलिटी में आया ऑब्जेक्ट, इसका कोरिलेशन रहेगा एलिमेंट ऑफ द पिक्चर, एलिमेंट ऑफ द पिक्चर। मोड ऑफ रियलिटी में रहता है, जस्ट अ सेक, मोड ऑफ रियलिटी में रहता है कॉम्बिनेशन ऑफ ऑब्जेक्ट्स, ठीक है। पिक्चर में रहता है कॉम्बिनेशन ऑफ एलिमेंट्स। तीसरा, लॉजिकल स्ट्रक्चर, लॉजिकल स्टेट ऑफ अफेयर्स मोड ऑफ रियलिटी में, लॉजिकल स्टेट ऑफ अफेयर्स, या बना लीजिए प्लीज, और पिक्चर में होता है लॉजिकल स्ट्रक्चर ऑफ द पिक्चर। ऑब्जेक्ट, एलिमेंट ऑफ द पिक्चर, कॉम्बिनेशन ऑफ ऑब्जेक्ट्स, कॉम्बिनेशन ऑफ एलिमेंट्स, लॉजिकल स्टेट ऑफ अफेयर्स, लॉजिकल स्ट्रक्चर ऑफ द पिक्चर। मतलब विटगेंस्टाइन का पिक्चर थ्योरी में यह भी कहना है कि जो भी ऑब्जेक्ट्स हैं दुनिया में और जो एलिमेंट्स हैं आपके माइंड के पिक्चर में, उनमें वन टू वन कोरिलेशन रहना चाहिए, उनमें वन टू वन। रिमेंबर, ये हम एक्चुअल पिक्चर बनाने की बात नहीं कर रहे हैं, वी आर टॉकिंग अबाउट अ पिक्चर दैट इमर्जेस इन योर माइंड द मोमेंट समबडी सेज समथिंग टू यू, राइट। तो रियल वर्ल्ड में जो ऑब्जेक्ट्स हैं और आपके मेंटल पिक्चर में जो एलिमेंट्स हैं, देयर हैज टू बी अ वन टू वन कोरिलेशन बिटवीन देम, ओके, अदरवाइज इट्स नॉट अ प्रॉपर पिक्चर, राइट। ठीक है, लिखिए इसके नीचे, अ पॉसिबिलिटी ऑफ स्ट्रक्चर is shared by both. A possibility of structure is shared by both. जैसा टेबल के ऊपर पानी रखा हुआ है ग्लास में, उस सिचुएशन में ये पोटेंशियलिटी है कि वो टेबल ही गायब हो जाए, सिचुएशन में ये पोटेंशियलिटी है कि ग्लास ही गायब हो जाए। आपके माइंड में जो पिक्चर है जो मैंने यहां बनाया, माइंड के पिक्चर में भी वो पोटेंशियलिटी से आपका माइंड वो सिचुएशन में से टेबल गायब करके सिर्फ ग्लास और पानी का एक नया पिक्चर बना सकता है, ग्लास गायब करके टेबल और पानी का नया पिक्चर बना सकता है। तो दोनों केस में, इन केस ऑफ द रियलिटी एज वेल एज इन केस ऑफ द पिक्चर, देयर इज अ पॉसिबिलिटी ऑफ स्ट्रक्चर। The picture actually would, in your mind, would represent the world, but reality is bigger. So your mind, the picture in your mind also has the ability to go from that world to the reality. ठीक है, अगला point लिखिए, the essence of picture theory is The essence of picture theory is that it shows
it shows that the essence of picture theory is that it shows that logically simple names or primitive signs, logically simple names or primitive signs stand for the way they are used in propositions. Without a logical framework, these signs are meaningless. फिर से वो स्टेटमेंट में फिर से लिख रहा हूं. A glass of water is kept on. ये सेंटेंस एक्चुअली मैंने मिटाना ही नहीं था, इतना क्रूशियल है. सपोज मैं इसमें से स्ट्रक्चर हटा देता हूं, कोई पॉइंट ही नहीं है. ग्लास, वॉटर, टेबल, मैं बोल क्या रहा हूं, कोई प्रपोजिशन ही नहीं बन रहा है ना. तो यही चीज बोली गई है. ये प्रपोजिशन में एलिमेंट्स का इंपॉर्टेंस इसलिए है क्योंकि वो लॉजिक से जुड़कर एक प्रपोजिशन बना है. नहीं तो प्रपोजिशन या लॉजिक हटा दो, हटा दो लॉजिक, कोई मतलब ही नहीं बनेगा. लॉजिक हटा देता हूं. क्या ही है, कोई लॉजिक ही नहीं है ना. क्योंकि हां, तो अगर वो लॉजिकल स्ट्रक्चर नहीं है तो इनका कुछ मतलब नहीं है. क्यों, पिक्चर नहीं हो पाएगा बराबर. अगला पॉइंट लिखिए. ओनली दोज प्रपोजिशंस, ओनली दोज प्रपोजिशंस आउट ऑफ विच अ पिक्चर कैन बी फॉर्म्ड, ओनली दोज प्रपोजिशंस आउट ऑफ विच A picture can be formed are significant. Only those propositions out of which a picture can be formed are significant. Agla point, there has to be a one-to-one correlation. There has to be a one-to-one correlation between components of propositions. There has to be a one-to-one correlation between components of propositions and those of the facts they depict in the world. मैंने पहले बोला था one to one correlation is very important. अब इसके पहले आपने जो सेंटेंस लिखा, only those propositions out of which a picture can be made are significant. ठीक है, तो मैं बोलता हूं बनाओ पिक्चर. बना पाओगे, नहीं बना पाओगे ना, वही पॉइंट है. अब वेरिफिकेशन थियरी पे जब आएंगे हम, लॉजिकल पॉजिटिविज्म पे, तब ये बहुत बड़ा मसला खड़ा होने वाला है. तो अगली चीज लिखिए, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, सेइंग एंड शोइंग. प्रपोजिशन नंबर 7 याद होगा आपको जो आपने लिखा है, तो उसमें लिखिए
ब्रैकेट में व्हाट कैन बी शोन कैन नॉट बी सेड, व्हाट कैन बी शोन कैन नॉट बी सेड। इसका भी क्रिटिसिज्म है, आएंगे। लिखिए, द आइडिया ऑफ शोइंग सीम्स टू बी एबल टू सॉल्व अ लार्ज वेराइटी ऑफ फिलोसॉफिकल प्रॉब्लम्स। द आइडिया ऑफ शोइंग, मैंने आपको जैसा एग्जाम्पल दिया, गॉड इज ऑमनिसियंट कैन नॉट बी शोन, इट्स मीनिंगलेस। द आइडिया ऑफ शोइंग सीम्स टू बी एबल टू सॉल्व अ लार्ज वेराइटी ऑफ फिलोसॉफिकल प्रॉब्लम्स। हाउएवर, अ लार्ज वेराइटी ऑफ फिलोसॉफिकल प्रॉब्लम्स, हाउएवर विटगेंस्टाइन हिमसेल्फ वॉज वेरी टेंटेटिव, हाउएवर विटगेंस्टाइन हिमसेल्फ वॉज वेरी टेंटेटिव अबाउट दिस डिस्टिंक्शन, अबाउट दिस डिस्टिंक्शन मतलब डिस्टिंक्शन बिटवीन सेइंग एंड शोइंग। अकॉर्डिंग टू सम व्हाट इज सेड इज द कांटियन ए प्रायोरी, is the Kantian a posteriori. A posteriori ka matlab knowledge derived out of personal experience. I hope you remember. And what can be said is the Kantian a posteriori. And what can be shown is the Kantian a priori. And what can be shown is the Kantian a priori. तो बहुत सारी अवधारणाएं हैं कि saying और showing में main फर्क क्या है, इसकी बहुत सारी अवधारणाएं हैं। हम एक general thesis लिखेंगे। लिखिए, the general hypothesis according to experts ye Wittgenstein ke hisab se nahi hai, bahut sare experts jinhone Wittgenstein ko padha, early Wittgenstein ko, tractatus ko padha, unko samajhne ki koshish kari, unka jo bhi vichar hai unki summary hum likh rahe hain, kyunki wo ek ek isme jana aapko zarurat nahi hai. Likhiye, the general hypothesis according to many experts is, अब इसमें लिखिए पॉइंट नंबर वन, सेइंग रेफर्स टू एन एक्सटर्नल रियलिटी, सेइंग रेफर्स टू एन एक्सटर्नल रियलिटी। ब्रैकेट, something distinct from the symbol that expresses it. Showing, point number two, showing is an ability to manifest its own identity. Showing is an ability to manifest its own identity. It is related to non-empirical concepts. It is related to non-empirical concepts. Example देता हूँ मैं। Western philosopher है तो Indian example लेंगे। विश्वरूप, भगवद गीता में
कृष्ण कई श्लोकों में अर्जुन को बताता है कि वो क्या है, ईश्वर का स्वरूप क्या है, सृष्टि क्या है, संसार क्या है, शरीर क्या है, आत्मा क्या है, जीवन मृत्यु क्या है, वगैरह वगैरह वगैरह. ही सेज ओके, अर्जुना इज नॉट एबल टू कॉम्प्रीहेंड इट कंप्लीटली एंड अर्जुना रिक्वेस्ट हिम कि आपका वो रूप दिखाइए. देन कृष्ण गोज इन टू द विश्व रूपा. ठीक है, रिमेंबर मैं ये बिल्कुल नहीं बोल रहा हूं कि महाभारत हुई थी, मैं ये भी नहीं बोल रहा हूं कि महाभारत नहीं हुई थी, वो आपके ऊपर है. जस्ट इवन इफ यू कंसिडर इट एज अ वर्क, एज अ पीस ऑफ लिटरेचर, वील टॉक अबाउट इट एज अ पीस ऑफ लिटरेचर. तो वो रूप आता है और फिर महाभारत में उस रूप का वर्णन है, पूरा डिस्क्रिप्शन है. जरूरत क्या थी? जरूरत ये थी कि एक आम आदमी, मतलब अ पर्सन ऑफ एवरेज इंटेलेक्ट, कैन ही कॉम्प्रीहेंड द एंटायर कॉस्मोस एज अ पिक्चर इन हिज माइंड? कैन ही कॉम्प्रीहेंड द एंटायर कॉस्मोस एज अ पिक्चर इन हिज माइंड, इंक्लूडिंग द साइकल ऑफ नेचर, द साइकल ऑफ सीजन्स, द साइकल ऑफ बर्थ एंड डेथ? कैन ही डू दैट? नो, ही कांट. देयरफॉर अ पिक्चर वॉज क्रिएटेड सो दैट लुकिंग एट इट अ पर्सन कैन अंडरस्टैंड वॉट इज बींग टॉक्ड अबाउट. एवरीथिंग रिप्रेजेंटेड इन वन पिक्चर. आर वी क्लियर? तो दैट वॉज द कॉन्सेप्ट ऑफ विश्व रूपा. लिटरली ऐसा शायद ही हुआ होगा कि वह जमीन पे उतरे, उनका आकार बढ़ता चला गया, अब मैं त्रिलोक में रहता हूं. अब ये आप पिक्चर कैसे करोगे ना, तो पिक्चर करके दिखा दिया एक बार. क्लियर? हाँ, तो ये पॉइंट आपको समझ में आएगा. एन एबिलिटी टू मैनिफेस्ट हिज ओन आइडेंटिटी रिलेटेड टू नॉन एम्पिरिकल कॉन्सेप्ट्स. ओके, अब लिखिए कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ द पिक्चर. ये पूरा पिक्चर थियरी में ही चल रहे हैं. कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ द पिक्चर. तो उससे पहले एक और चीज, अच्छा ये पूरा लिख लीजिए फिर समरी देता हूं. नंबर वन, पिक्चर्स आर फैक्ट्स दैट आर इन इंटरनल रिलेशन विथ अदर फैक्ट्स. पिक्चर्स आर फैक्ट्स दैट आर इन इंटरनल रिलेशन विथ अदर फैक्ट्स. पिक्चर, सेकेंड, पिक्चर इज नॉट ओनली अ स्ट्रक्चर. अ पिक्चर इज नॉट ओनली अ स्ट्रक्चर बट इंक्लूड्स द पिक्टोरियल रिलेशनशिप दैट मेक्स इट अ पिक्चर. बट इंक्लूड्स अ पिक्टोरियल रिलेशनशिप दैट मेक्स इट अ पिक्चर. ध्यान से देखोगे आप पिक्चर को, आप कर्सरली देखोगे तो आपको लगेगा एक स्ट्रक्चर है. आप ध्यान से देखोगे तो आपको समझ में आएगा उस पिक्चर में हर एलिमेंट का दूसरे एलिमेंट के साथ रिलेशन भी क्रिएट किया गया है. ओके, और वो पिक्चर बना वैसे ही है. थर्ड, कैन रिप्रेजेंट एनी स्पेशियल और कलर्ड फैक्ट. कैन रिप्रेजेंट एनी स्पेशियल एंड कलर्ड फैक्ट. फोर्थ, दैट मीन्स एनीथिंग विच ऑक्यूपाई स्पेस एंड एनीथिंग विच हैज अ कलर कैन बी रिप्रेजेंटेड इन अ पिक्चर. अगला पॉइंट लिखिए, द लॉजिकल फॉर्म परमिट्स द रिप्रेजेंटेशन ऑफ एवरीथिंग. द लॉजिकल फॉर्म परमिट्स द रिप्रेजेंटेशन ऑफ एवरीथिंग. अब आप एक चीज मुझे बताइए, अ पिक्चर कैन स्पीक अ 1000 words, आपने सुना होगा. ओके, ऐसी बहुत सारी चीजें होंगी जो आप डिस्क्राइब नहीं कर पाते बट उसका एक पिक्चर माइंड में बना सकते हैं. ऐसी कोई भी नई चीज नहीं होंगी जिसका आप पिक्चर नहीं बना सकते पर उसको डिस्क्राइब कर सकते हो.
अब आप बोलोगे है, जैसा अ क्वालिटी कॉल्ड लव, या फिर मैंने अभी लिखा था गॉड इज इनफाइनाइट, हाँ तो वो मीनिंगलेस है ना, दैट्स व्हाट द थियरी सेज, वी विल कम टू इट। लिमिटेशंस लिखिए, द मेन लिमिटेशन ऑफ द पिक्चर थियरी इज दैट अ पिक्चर रिप्रेजेंट्स इट्स सब्जेक्ट, अ पिक्चर रिप्रेजेंट्स इट्स सब्जेक्ट फ्रॉम अ पोजिशन आउटसाइड, अ पिक्चर रिप्रेजेंट्स इट्स सब्जेक्ट फ्रॉम अ पोजिशन आउटसाइड, देयरफॉर द रिप्रेजेंटेशन कैन बी करेक्ट और इनकरेक्ट, देयरफॉर द रिप्रेजेंटेशन कैन बी करेक्ट और इनकरेक्ट। और सबसे बड़ा प्रॉब्लम, अ पिक्चर कैन नॉट डिपिक्ट इट्स ओन पिक्टोरियल फॉर्म, अ पिक्चर कैन नॉट डिपिक्ट इट्स ओन पिक्टोरियल फॉर्म। गहराई से सोचिए इस पे, आपने बोल दिया भैया ओनली दैट विच कैन बी रिप्रेजेंटेड इन अ पिक्चर इज द ट्रूथ, ओके, ये जो स्टेटमेंट मैंने बोला है इसका पिक्चर कैसे बनाओगे आप? आई सेड ओनली दैट विच कैन बी रिप्रेजेंटेड इन अ पिक्चर कैन बी नोन, ओनली दैट विच कैन बी रिप्रेजेंटेड इन अ पिक्चर कैन बी नोन। बट यहां तो मैंने लैंग्वेज यूज ही कर लिया ना, मेरे ये स्टेटमेंट का पिक्चर आप कैसे बनाओगे? अब आर्ग्यूमेंट्स एक के लिए बोल सकते हो कि मैं बनाऊंगा करके, क्या एक आदमी है उसके सामने 10 पिक्चर है और एक पिक्चर को देख रहा है, ठीक है, लेकिन उसको बैक ट्रैक कहां तक करोगे ना आप? तो ये सबसे बड़ा लिमिटेशन है। मैंने जो थियरी बोली है वो थियरी को डिपिक्ट करने के लिए पिक्चर नहीं बन सकती, मेंटल पिक्चर नहीं बन सकती। इसलिए ट्रैक्टेक्टस के आखिरी में तो विटगेंस्टाइन लीव्स यू कंप्लीटली अनडिसाइडेड, ही इज कंप्लीटली अनडिसाइडेड, बट ही डेफिनेटली थॉट कि उनका जो शोइंग और सेइंग वाला अंतर जो है उसने सारे फिलोसॉफिकल प्रॉब्लम्स को मात दे दी है, क्योंकि उन्होंने उसमें सब कुछ डिस्क्राइब किया है, उन्होंने सेइंग और शोइंग आप इंक्लूड करो तो सारी चीजें दुनिया की उस एक कॉन्सेप्ट में आ जाती हैं, ऐसा उनका मानना था। खैर 30 साल बाद, 20-25 साल बाद वही वापिस आया और उन्होंने बोला कि मैं गलत था, वो दूसरी बात है, उस पर हम बाद में जाएंगे अगले लेक्चर में। अगला हेडिंग दीजिए, सेंस एंड नॉनसेंस, सेंस एंड नॉनसेंस। विटगेंस्टाइन, पहला पॉइंट, विटगेंस्टाइन्स लॉजिकल कंस्ट्रक्शन ऑफ अ फिलोसॉफिकल सिस्टम हैज अ पर्पस, विटगेंस्टाइन्स लॉजिकल कंस्ट्रक्शन ऑफ अ फिलोसॉफिकल सिस्टम, विटगेंस्टाइन्स लॉजिकल कंस्ट्रक्शन ऑफ अ फिलोसॉफिकल सिस्टम हैज अ पर्पस कॉमा टू फाइंड द लिमिट्स ऑफ वर्ल्ड थॉट एंड लैंग्वेज, to find the limits of world, thought and language, that is to distinguish between sense and nonsense। मतलब सच को जानना, दुनिया को जानना, philosophical problems solve करना, ये तो purpose था ही, पर purpose ये भी था कि हमारे knowledge की limit क्या है, हमारे intellect की limit क्या है, हमारे थॉट की लिमिट क्या है, कौन सी चीजें जो थॉट से भी आपको पता नहीं चल पाएंगी, ये लिमिट्स फाइंड आउट करना भी एक मेन ऑब्जेक्टिव था ही, दैट इज टू डिस्टिंग्विश बिटवीन सेंस एंड नॉनसेंस। दूसरा पॉइंट लिखिए, थोड़ा सा रिपीटेशन भी होगा इसमें, नेम्स हैव अ रेलेवेंस ओनली इफ,
names have a relevance only if they have a context of a proposition. Sentence yaad hoga aapko. Names have a relevance only if they have a context of a proposition which itself is held together by a logical form. Which itself is held together by a logical form. Agla point, therefore, only factual states of affairs can be represented by meaningful propositions. Only factual states of affairs can be represented by meaningful propositions. जैसा सेम एलिमेंट्स को लेके मैं मीनिंगलेस स्टेटमेंट कैसे क्रिएट कर सकता हूं. द ग्लास विच मे और मे नॉट कंटेन वॉटर is either kept or not kept on the table. अब ये आप प्रपोजिशन अगर देखेंगे मीनिंगलेस है. क्यों मीनिंगलेस है? क्योंकि मैं इसका पिक्चर फॉर्म बना ही नहीं सकता हूं ना. एक ही पिक्चर में मैं ये दो कैसे, पॉसिबल ही नहीं है. Got the idea? Okay. अब इसका आप नेगेटिव पार्ट अगर देखें, हाँ, ये भी ठीक है. द ग्लास विच डज नॉट कंटेन वॉटर इज नॉट केप्ट ऑन द टेबल. ठीक है, मैं टेबल नॉट केप्ट ऑन द टेबल बोला मतलब मेरे दिमाग में टेबल का पिक्चर आ गया, तो मैं मेंटल पिक्चर बनेगा भैया ये टेबल है, ये ग्लास है जिसमें पानी नहीं है, और कुछ भी हो सकता है. पहले प्रपोजिशन से तो बेटर है, उससे और बेटर है. The empty glass. हाँ ठीक है ना, साइंटिफिकली तो साइंटिफिक तो है ना ये. मे और मे नॉट में प्रॉब्लम क्या है ना, पॉसिबिलिटी कंफर्म हो रही है, पॉसिबिलिटी एग्जिस्ट क्या है वो भी कंफर्म नहीं हो रही है, और पॉसिबिलिटी एग्जिस्ट नहीं कर रही ये भी कंफर्म नहीं हो रहा है, तो मीनिंगफुल प्रपोजिशन है ही नहीं. दैट्स व्हाट ही सेड. ओनली फैक्चुअल स्टेट्स ऑफ अफेयर्स कैन बी रिप्रेजेंटेड बाय मीनिंगफुल प्रपोजिशंस. दस ओनली प्रपोजिशंस ऑफ नेचुरल साइंस रिमेन. ओनली प्रपोजिशंस ऑफ नेचुरल साइंस रिमेन. Propositions
of logic do not picture anything. Propositions of logic do not picture anything. Hence, they are senseless. The word Wittgenstein used for senseless was sinless. Hence, they are senseless. Senseless ka matlab yahan hai, not perceived through your senses. Senses ka yahan pe matlab stupid nahi hai. They are senseless. That means they cannot be perceived through their senses. They may exist. That's a different thing altogether. There is no way you can picture it. And Wittgenstein says we have to limit ourselves. And that is the limit of thought that he's talking about. We have to limit ourselves to whatever propositions we can picture. If there is a proposition we cannot picture, we don't have the authority. Or we don't maybe have the competence. Or that thing maybe does not exist at all. He's unsure. But he's very sure about one thing. And that is, our thought is extended, is limited to the propositions which we can picture. Likh lijiye. Our thought is limited to the propositions that we can picture. तो ये हो गया senseless. अगला पॉइंट लिखिए nonsense. UNSINNING. Unsinning. I don't know the pronunciation. Nonsense is when a proposition is devoid of meaning. Nonsense is when a proposition is devoid of meaning. This is a proposition which is devoid of meaning. Or obvious, this is a proposition which is devoid of meaning. This is a proposition which has some meaning. Likhiye. To make a false proposition, to make a false proposition is simply to combine existing components in a way. To make a false proposition is simply to combine existing components in a way that they cannot correspond to reality. To make a false proposition is simply to combine existing components in a way that they cannot correspond to reality. दो चीजें हैं इसमें, कंपोनेंट्स एंड कॉम्बिनेशन ऑफ कंपोनेंट्स. अ फॉल्स प्रपोजिशन का मतलब ये नहीं है कि ये फॉल्स है. नहीं नहीं नहीं, ये फॉल्स हो ही नहीं सकते. फॉल्स प्रपोजिशन का मतलब इनको आपने कंबाइन ऐसे तरीके से किया है जो रियलिटी में एग्जिस्ट ही नहीं होती. तो फॉल्स क्या है? उनका कॉम्बिनेशन. फॉल्स कंपोनेंट्स नहीं है. लिख लीजिए, कंपोनेंट्स डू नॉट डिफाइन रियलिटी. कंपोनेंट्स डू नॉट डिफाइन रियलिटी.
reality is defined by the manner in which they are combined. Reality is defined by the manner in which they are combined. False propositions represent possible situations. False propositions represent possible situations. So this was picture theory and early Wittgenstein. Remember, later Wittgenstein's ke thoughts isse zyada revolutionary rahenge. Ab agla main heading dijiye, logical positivism. Logical positivism. पहला पॉइंट लिखिए. अच्छा, ब्रैकेट में इसके दो अलग अलग नाम भी लिखिए, लॉजिकल एम्पिरिसिज्म, लॉजिकल एम्पिरिसिज्म, लॉजिकल नियो पॉजिटिविज्म, लॉजिकल एम्पिरिसिज्म, लॉजिकल नियो पॉजिटिविज्म, नियो पॉजिटिविज्म, ब्रैकेट क्लोज. बहुत सिंपल थियरी है, ठीक है. आई थिंक हम हाफ एन आवर 45 मिनट्स में ही ये थियरी कंप्लीट कर लेंगे और फिर आज का लेक्चर खत्म. लिखिए, अ स्कूल ऑफ फिलोसॉफी विच अरोज इन ऑस्ट्रिया एंड जर्मनी ड्यूरिंग द 1920s. अ स्कूल ऑफ फिलोसॉफी विच अरोज इन ऑस्ट्रिया एंड जर्मनी during the 1920s. Its branches were the Vienna Circle and the Berlin Circle. Its branches were the Vienna Circle, V-I-E-N-N-A, the Vienna Circle, V-I-E-N-N-A, and the Berlin Circle, B-E-R-L-I-N. You are talking about 1920s and you are talking about Germany and Austria. अगर आप इसका सिग्निफिकेंस समझ पाए हैं तो आप तुरंत समझेंगे ये फिलोसफी का नेचर क्या होगा. अगर आप ये सिग्निफिकेंस समझ पाए तो इसका सिग्निफिकेंस ये है कि 1918 में वर्ल्ड वॉर वन खत्म हुआ था एंड जर्मनी द नेशंस गॉट टुगेदर एंड एवरीबडी ब्लेम जर्मनी फॉर कॉजिंग द वर्ल्ड वॉर. जर्मनी हार गई थी. ऑस्ट्रियो हंगेरियन एम्पायर पूरी तरह बिखर चुका था. कुछ फ्रांस ने रखा, कुछ इंग्लैंड ने रखा, कुछ यूएस ने रखा और जर्मनी के ऊपर वॉर रेपरेशंस का ह्यूज लोड आया था एंड जर्मनी वॉज फीलिंग वेरी ह्यूमिलिएटेड. ये बैकग्राउंड आपको याद रखना जरूरी है, राइट. याद रखिए, लुडविग विटगेंस्टाइन के पहले हमने जर्मन्स कमी देखे, हमने कॉन्टिनेंटल रैशनलिस्ट देखे हैं, राइट. हमने ब्रिटिश एम्पिरिसिस्ट्स देखे हैं, क्लियर. तो ये बैकग्राउंड में इस बैकग्राउंड में ये मूवमेंट ने, तो ये मूवमेंट ने क्या बोला ये बहुत ज्यादा सरप्राइजिंग रहना नहीं चाहिए. लिखिए, लॉजिकल पॉजिटिविस्ट्स, सब फटाफट समझेगा अगर ये बैकग्राउंड आपके दिमाग में अभी आ गया है तो. लॉजिकल पॉजिटिविस्ट्स denied the soundness of metaphysics and traditional philosophy. Logical positivists denied the soundness of metaphysics and traditional philosophy and maintained that
and maintained that many philosophical problems are actually meaningless. अगला पॉइंट, अकॉर्डिंग टू लॉजिकल पॉजिटिविज्म देर आर ओनली टू सोर्सेस ऑफ नॉलेज. According to logical positivism, there are only two sources of knowledge, logical reasoning and empirical experience. Logical reasoning, bracket में लिखिए, Kantian analytic a priori. I hope Kant आपने अच्छे से revise किया है. And empirical experience. सिंथेटिक ए पोस्टीरियरी. दिस मीन्स सिंथेटिक ए प्रायरी डज नॉट एग्जिस्ट. दिस मीन्स सिंथेटिक ए प्रायरी डज नॉट एग्जिस्ट. रिमेंबर, valid sources of knowledge is a very important topic when we take up Indian philosophy also. क्योंकि आस्तिका schools भी जो हैं छह, उनमें main distinctions are what are the valid sources of knowledge, right? नास्तिका philosophies में चर्वक तो बोलता है कि अनुभूति, experience, that's it. तो चर्वका is completely empirical philosophy, completely, even more harshly empirical than these fellows, चर्वका was. आगे लिखिए, लॉजिकल नॉलेज इज बेस्ड ऑन मैथमेटिक्स. लॉजिकल नॉलेज इज बेस्ड ऑन मैथमेटिक्स विच कैन बी रिड्यूस्ड टू फॉर्मल लॉजिक. लॉजिकल नॉलेज इज बेस्ड ऑन मैथमेटिक्स विच कैन बी रिड्यूस्ड टू फॉर्मल लॉजिक. Empirical knowledge includes physics, biology, okay, psychology, etc. Physics, biology, psychology, etc. अगला पॉइंट, साइंटिफिक नॉलेज डज नॉट अराइज फ्रॉम ह्यूमन एक्सपीरियंस. साइंटिफिक नॉलेज डज नॉट अराइज ओनली फ्रॉम एक्सपीरियंस. सॉरी, साइंटिफिक नॉलेज डज नॉट अराइज ओनली फ्रॉम एक्सपीरियंस. Scientific theories are hypotheses. Scientific theories are hypotheses that go beyond the limits of human experience. Right, तो ये लॉजिकल पॉजिटिविज्म के कुछ पॉइंट्स थे. अब इसके तीन अलग अलग कंपोनेंट्स हैं. पहला कंपोनेंट लिखिए, वेरिफिकेशन थियरी ऑफ मीनिंग. वेरिफिकेशन थियरी ऑफ मीनिंग, या सिंपली ब्रैकेट में लिख लीजिए वेरिफिकेशनिज्म. वेरिफिकेशन थियरी ऑफ मीनिंग, ब्रैकेट में लिखिए वेरिफिकेशनिज्म. पहला पॉइंट लिखिए, इट इज द फिलोसॉफिकल डॉक्ट्रीन. अब इसका मीनिंग क्या है? सिंपल है,
वेरिफिकेशन, इससे ही पता चल गया होगा, क्वेश्चंस आते हैं इस पे. इट इज द फिलोसॉफिकल डॉक्ट्रिन दैट only statements that are verifiable through the senses, only statements that are verifiable through the senses, bracket mein likhiye empirically verifiable, only statements that are verifiable through the senses, bracket mein likhiye empirically verifiable, are meaningful, are meaningful, or else they are truths of logic. ठीक है, तो statements क्या हो गए, या तो meaning empirically verifiable या truths of logic. अब देखिए, statements empirically verifiable, experience या फिर truths of logic. Remember, हमने two sources बताए थे नॉलेज के, अभी टू सोर्सेस हमने लिए थे ना, क्या थे, एम्पिरिकली वेरीफाइबल, ये हो गया सिंथेटिक ए पोस्टीरियरी, बराबर है, और ये हो गया एनालिटिक ए प्रायरी. एनालिटिक ए प्रायरी, ये दो ही हैं. ठीक है, अब अगर ये सही है तो हम इतने लेक्चर से जो डिबेट कर रहे हैं उसमें से कई चीजें धुल गई. स्केप्टिसिज्म धुल गया, माइंड धुल गया, माइंड धुल गया मतलब ड्यूअलिज्म भी धुल गया, रैशनलिज्म भी धुल गया. गॉट द आइडिया, रिलीजन की पूरी फिलॉसफी धुल गई. कंटेक्स्ट के साथ समझने की कोशिश कीजिए, रिलीजन की पूरी फिलॉसफी धुल गई. हां, तो उन्होंने बोला इसका मतलब ये नहीं कि वो है ही नहीं, उसका एक और है कि वो स्टेटमेंट नहीं है, मीनिंगलेस है, लेकिन उसका अपना महत्व है. लिखिए आगे, मोस्ट ऑफ मच ऑफ द ट्रेडिशनल डिबेट, Most of the traditional debate in areas of philosophy of religion, in areas of philosophy of religion, metaphysics and ethics, much of the traditional debate in areas of philosophy of religion, metaphysics and ethics are ruled out as meaningless because the statements are not empirically verifiable, because the statements are not empirically verifiable. Agla point, Though such statements do not have a meaning in the sense of being true or false, though such statements do not have a meaning in the sense of being true or false, they can influence feelings
belief and conduct. They can influence feelings, belief and conduct. Got the idea? Agla point. The problem with this theory is that some things are universal. That is, they make claims about some things are universal. That is, they make claims about a possible infinite set of objects. That is, they make claims about a possible infinite set of objects. For example, I have just made a proposition for an how many trees would be there in the world? Close to infinite. Chalo finite lo. Uske baad bhi, agar aapko empirically ye verify karna hai, kaise karoge? Ye scientific truth, it's not a truth of logic. Ye nahi hai. It's not analytic a priori, it's synthetic a posteriori. To aap कितने झाड़ों के जड़ों को वेरीफाई करने के बाद बोलोगे अकॉर्डिंग टू द थियरी वेल वेरिफिकेशन थियरी दुनिया के सारे झाड़ों के जड़ देखने के बाद आप ये कंक्लूड कर पाओगे कि ये हर झाड़ की जड़ें होती हैं. ये सबसे बड़ा प्रॉब्लम है वेरिफिकेशन थियरी का. इसका सॉल्यूशन भी है. दे मेक क्लेम्स अबाउट पॉसिबल इनफाइनाइट सेट ऑफ ऑब्जेक्ट्स. सिंस इट इज नॉट पॉसिबल to verify, since it is not possible to verify for each of the infinite number of objects, verification is impossible. Since it is not possible to verify for each of the infinite number of objects, verification is impossible. समझ गया ये point आपको? Verification theory में सबसे बड़ा problem क्या है ये समझ गया? Okay. इसका solution निकाला. Karl Popper. Proposed, Karl Popper, P-O-P-P-E-R, K-A-R-L, P-O-P-P-E-R, Karl Popper proposed the theory of falsification as a solution to this. This theory says that if there is no case where the universal claim is found to be false, where the universal claim is found to be false, it can be accepted as provisionally true. It can be accepted as
provisionally true. तो very interesting way out, he said. ठीक है, आप हर एक झाड़ के जड़े नहीं देख सकते. एक चीज बताइए, ऐसा कोई झाड़ दिखा क्या जिसकी जड़े नहीं है? Have you seen any tree without roots? No. So as long as you don't see a tree without roots, you can consider this statement as generally true. Provisionally true, not generally true. That is falsification. Infinite objects ke liye, it's not possible to verify it. Fine. Show me one particular instance where this has been falsified. Until you show me an instance of this having been falsified, we will consider this as provisionally true. This is the verification theory of meaning, the verificationism, the problem and the solution. Aakhri mein ek sentence likh lijiye, aage ke lecture ka ek jhalak. Wittgenstein's private language argument, ब्रैकेट में लिखे 1953, यहां कंफ्यूज हो जाएंगे आप. हाँ, तो उसका आखिरी वर्क वॉज पब्लिश पोस्टमसली. विटगेनस्टाइन्स प्राइवेट लैंग्वेज आर्ग्यूमेंट 1953 इज अ फॉर्म ऑफ वेरिफिकेशनिज्म, इज अ फॉर्म ऑफ वेरिफिकेशनिज्म. तो आपने लॉजिकल पॉजिटिविज्म में कहा पहला इशू डिस्कस कर लिया है. दूसरा इशू, रिजेक्शन ऑफ मेटाफिजिक्स, रिजेक्शन ऑफ मेटाफिजिक्स. इसमें लिखिए, पहले एक इंट्रोडक्शन लिख लीजिए. मेटाफिजिकल स्टेटमेंट्स कैनॉट बी वेरीफाइड एम्पिरिकली, जो हमने पहले भी लिखा है. Metaphysical statements cannot be verified empirically. Therefore, metaphysical statements cannot be verified empirically. Therefore, metaphysical questions are meaningless. Therefore, metaphysical questions are meaningless. Rudolf Carnap, a major figure of the Vienna school, Rudolf Carnap, a major figure of the Vienna school, employed the verification principle to reject metaphysics, employed the verification principle to reject metaphysics. एक डायग्राम बनाइए. तो रुडोल्फ कार्नाप ने बोला, what is a meaningful statement? And he said there are three parameters. इसको हम डायग्राम के थ्रू समझेंगे. व्हाट इज अ मीनिंगफुल स्टेटमेंट, देयर आर थ्री पैरामीटर्स. पहला, it should be grammatically correct. It should be grammatically correct. Dusra, it should be analytical. It should be analytical. इसका क्या मीनिंग है लिख लीजिए. Must express a logical truth or a logical contradiction.
must express a logical truth or a logical contradiction. The gun is not firing. Perfect. Third, must be specified. It must be specified. यहीं पे लिखिए. It must be specified under what conditions the sentence is true or false. It must be specified under what conditions the sentence is true or false. उसी का continuation. It should be possible to check these conditions empirically based on either this or this. That also is okay. It should be possible to check these conditions empirically. Thank you very much. Clear? I hope it's clear. Okay. Then write down types of meaningful statements. Types of meaningful statements. इसमें पहला टाइप लिखिए टॉटोलॉजीज. फिलोसॉफी में याद रखिए ये वर्ड का मीनिंग पूरा अलग है, इंग्लिश में ये वर्ड का मीनिंग पूरा अलग है. टॉटोलॉजीज. इसके नीचे एक एक पॉइंट लिखिए एनालिटिक जजमेंट्स ऑफ कांत. एनालिटिक जजमेंट्स ऑफ कांत. तो कांत के एनालिटिक जजमेंट्स की जो जो प्रॉपर्टीज थी वो सारी प्रॉपर्टीज ये टॉटोलॉजीज की रहेगी. ट्रू बाय द वर्च्यू ऑफ फॉर्म. ट्रू बाय द वर्च्यू ऑफ फॉर्म. लॉजिकल एंड मैथमेटिकल फॉर्मूले. लॉजिकल एंड मैथमेटिकल फॉर्मूले. ये है कॉन्ट्रडिक्शंस. राइट डाउन फॉल्स बाय द वर्च्यू ऑफ देयर फॉर्म. False by the virtue of their form. The first rule of the Fight Club is that there are no rules. Classic example of a contradiction within a sentence. False by the virtue of their form. And the third, empirical. Empirical. Matlab, based on observations. Empirical, based on observations. इसके आगे लिखिए Metaphysics has no theoretical content. Metaphysics has no theoretical content. Because it does not contain anything that is verifiable. Because it does not contain anything that is verifiable. तो हम verification theory को use करके metaphysics को reject कर रहे हैं. समझ में आ रही है बात? Okay? It does not contain anything that is verifiable. It's merely
द एक्सप्रेशन ऑफ एन एटीट्यूड टूवर्ड्स लाइफ. इट्स मियरली द एक्सप्रेशन ऑफ एन एटीट्यूड टूवर्ड्स लाइफ. अगला पॉइंट लिखिए, वर्ड्स एंड कॉन्सेप्ट लाइक words and concepts like God, omniscient. Omniscient is a person who knows everything. कहां से verify करोगे? Words or concepts like God, omniscient, infinite are meaningless because they cannot be verified. ओके, तो इसका फाइनल एक सेंटेंस लिखिए बिफोर वी गो टू दैट फाइनल सेंटेंस. तो यह है दूसरा पार्ट ऑफ लॉजिकल पॉजिटिविज्म. तीसरा पार्ट लिखिए, नेसेसरी प्रपोजिशंस. नेसेसरी प्रपोजिशंस. आई होप यू आर फाइंडिंग इट सिंपल. ओके, और आगे हम जैसे जाते जाएंगे और प्रैक्टिकल चीजें होती जाएगी. लिखिए, गारंटी नहीं है, नहीं तो आप वो बात को पकड़ के रखोगे फिर. सार्त्र बड़ा कॉम्प्लेक्स आदमी था. लिखिए, लॉजिकल पॉजिटिविज्म मूवमेंट लॉजिकल पॉजिटिविज्म द लॉजिकल पॉजिटिविज्म मूवमेंट इसमें सिर्फ लिखना है, लिखोगे समझ जाओगे. हैज ऑलवेज बीन कमिटेड टू द लॉजिकल पॉजिटिविज्म मूवमेंट हैज ऑलवेज बीन कमिटेड टू सम काइंड ऑफ लिंग्विस्टिक और कन्वेंशनलिस्ट थियरी सम काइंड ऑफ लिंग्विस्टिक और कन्वेंशनलिस्ट थियरी of necessary propositions. ठीक है, necessary propositions that which are necessary for the world to function, for us to know the world. Linguistic account deals with the linguistic account deals with propositions of logic and mathematics. Properties of logic and mathematics as well as analytic propositions. अब लिखिए three claims, four claims of the linguistic account. Four claims of the linguistic account. Number one, mathematical, logical, and analytic propositions are necessary and are a priori. Mathematical, logical, and analytic propositions are necessary and a priori. So these are necessary propositions. Propositions which are necessary for us to understand world and the reality. They are necessary propositions. And a priori, not derived out of experience. They are a priori, not derived out of experience. जैसे मैंने आपको वो सिलॉजिज्म का एग्जाम्पल बताया था एरिस्टोटल के लेक्चर में. क्या है वो? लॉजिक. पर्सनली हमने एक्सपीरियंस थोड़ी किया है ये. क्लियर? तो ये नेसेसरी ट्रूथ्स है. रिमेंबर, नेसेसरी ट्रूथ्स आर नेवर एम्पिरिकल. नेसेसरी ट्रूथ्स आर नॉट ए पोस्टीरियरी. नेसेसरी ट्रूथ्स आर ऑलवेज ए प्रायरी. लिखिए,
they do not describe mind independent realities like space, time, etc. But they do explain mental structures. This is contrary to Kant. Kant ne kuch aur bola tha, if you remember. But they do explain mental structures. 3 point ho gaya. Chautha. Chautha claim. Ye claim hai, isko prove karna nahi hai. Ye claim hai. They are analytic. Have to be explained by reference to language. Language theory of necessary propositions. Linguistic theory of necessary propositions bhi bolte hain isko. They are analytic, have to be explained by reference to language and by reference to meaning of expressions. And by reference to the meaning of expressions. Samajhne ki koshish kijiye. They are necessary. They are analytic. And can be explained with reference to language. मतलब उस proposition में, उस necessary proposition में relationship को understand करना है और बीच में हर एक word को भी understand करना है, तो वो तो language हुआ ना. Without referring to language you cannot understand an analytic statement. And all necessary statements are analytic. This is the linguistic theory of necessary propositions. This is the linguistic theory of necessary propositions. लिखिए, अभी इसमें दो वर्जन हैं. पहला है Ayer's version, A-Y-E-R. Ayer's version. लिखिए. सेम चीज है. एनालिटिकल प्रोपोजिशंस आर ट्रू बाय वर्च्यू ऑफ देयर मीनिंग. एनालिटिकल प्रोपोजिशंस आर ट्रू बाय वर्च्यू ऑफ देयर मीनिंग. दैट इज बाय वर्च्यू ऑफ द मीनिंग ऑफ देयर कॉन्स्टिट्यूएंट टर्म्स. दैट इज बाय वर्च्यू ऑफ the meaning of their constituent terms. ठीक है, okay. Obviously, analytic statement have to be understood by virtue of meaning. मतलब कौन से meaning किसका? उस analytical, उस necessary proposition में, उस necessary analytic proposition में जो individual terms है उनका meaning ना. उसके बिना statement का meaning क्या होगा? Their truth is guaranteed by meaning alone. Their truth is guaranteed by meaning alone. And hence by linguistic conventions. Ab आयर के हिसाब से दो ट्रुथ्स हैं. एक छोटा सा टेबल आप बना लीजिए. एक है नेसेसरी ट्रुथ और दूसरा है ए प्रायरी ट्रुथ. नेसेसरी ट्रुथ एंड ए प्रायरी ट्रुथ. नेसेसरी ट्रूथ में लिखिए, व्हाट इज अ नेसेसरी ट्रूथ?
नो मैटर हाउ द वर्ल्ड टर्न्स आउट, नो मैटर हाउ द वर्ल्ड टर्न्स आउट, द सेंटेंस कुड नॉट हैव बीन फॉल्स. 1+1 2 ही होगा, खेल खत्म, कहीं पे भी हुआ. नो मैटर हाउ द वर्ल्ड टर्न्स आउट, द सेंटेंस कुड नॉट हैव बीन फॉल्स, दैट इज अ नेसेसरी ट्रूथ. ए प्रायरी ट्रूथ लिखिए. वन कैन नो वॉट द सेंटेंस सेज एज ट्रू, वन कैन नो वॉट द सेंटेंस सेज एज ट्रू विदाउट रिलाइंग ऑन एक्सपीरियंस, विदाउट रिलाइंग ऑन एक्सपीरियंस, विदाउट रिलाइंग ऑन एक्सपीरियंस. अब इसको आप ध्यान से पढ़िए, ध्यान से समझने की कोशिश कीजिए. ओके, इट विल बी ट्रू नो मैटर हाउ द वर्ल्ड टर्न्स आउट. नाउ टेल मी वन थिंग, टुडे आई एम एक्सपीरियंस समथिंग इन दिस पर्टिकुलर वर्ल्ड, कैन आई एक्सपीरियंस इट इन एनी अदर वर्ल्ड? नो. देन हाउ डू आई नो दैट इट विल बी ट्रू? इट्स नॉट बेस्ड ऑन एक्सपीरियंस. नो, आई हैव एक्सपीरियंस्ड इट इन ओनली दिस वर्ल्ड. Can I experience, have I experienced it any other world? No. Then how can I be sure that it will be true in every other world? Because it's logical, which means it is a priori. That's the point. So write down. Hence, a claim is necessary. Hence, a claim is necessary only if it is a priori. Hence, a claim is necessary only if it is a priori. तो ये है आयर्स वर्जन. कार्नैप्स वर्जन भी है. कार्नैप्स वर्जन एक सेंटेंस में लिख लीजिए. नेसेसरी प्रपोजिशंस डू नॉट फॉलो मीनिंग, दे कॉन्स्टिट्यूट मीनिंग. मतलब प्रपोजिशन में से वो वर्ड जन्मा है. दैट्स वॉट कार्नैप इज सेइंग. एक व्यू है, लिख के रखिए, इंपॉर्टेंट नहीं है. नेसेसरी प्रपोजिशंस डू नॉट फॉलो, इंपॉर्टेंट नहीं है एग्जाम पर्सपेक्टिव से. नेसेसरी प्रपोजिशंस डू नॉट फॉलो मीनिंग, दे कॉन्स्टिट्यूट मीनिंग, दे कॉन्स्टिट्यूट मीनिंग. राइट, तो आज का सेशन का एक समरी लिख लीजिए. देर इज नो डिस्टिंक्ट फिलोसॉफिकल नॉलेज, philosophical knowledge quotes mein, huh? There is no distinct philosophical knowledge over and above the analytic knowledge provided by the formal disciplines, over and above the analytic knowledge, over and above the analytic knowledge provided by the formal disciplines of logic and mathematics, over and above, provided by the formal disciplines of logic and mathematics, and the empirical knowledge provided by the sciences, and the empirical knowledge provided by the sciences. तो ये है आपका logical positivism. Clear? Okay. Very different to what we have studied so far. अब लिखिए क्वेश्चंस क्या क्या आए हैं. विटगेंस्टाइन के कुछ क्वेश्चन है जो मैं लेटर के बाद बताऊंगा. लिखिए, आर एम्पिरिकल स्टेटमेंट्स कंक्लूसिवली वेरीफाइबल? क्वेश्चन मार्क. आर एम्पिरिकल स्टेटमेंट्स कंक्लूसिवली वेरीफाइबल? क्वेश्चन मार्क.
डिस्कस द लिमिटेशंस ऑफ वेरिफिकेशन थियरी ऑफ मीनिंग, डिस्कस कर लिया हमने, डिस्कस द लिमिटेशंस ऑफ द वेरिफिकेशन थियरी ऑफ मीनिंग, सेम क्वेश्चन है, 150 वर्ड्स 20 मार्क्स. क्वेश्चन टू, डज विटगेंस्टाइन अग्री, डज विटगेंस्टाइन अग्री with Bertrand Russell's interpretation of atomism? Does Wittgenstein agree with Bertrand Russell's interpretation of atomism in the philosophy of Tractatus? Agree with Bertrand Russell's interpretation of atomism in the philosophy of Tractatus? Question mark, discuss. 150 words, 15 marks. Explain verification theory. Next question, explain verification theory. Does it lead to elimination of metaphysics? Question mark. Explain verification theory. Does it lead to elimination or rejection of metaphysics? Question mark. 150 words, 10 marks. Question 6. Bada question hai, complex question hai. Dhyan se soch ki iska answer likhiyega. How does Wittgenstein apply? How does Wittgenstein apply the distinction between saying and showing? The distinction between saying and showing to point to a single way, to point to a single way of apprehending the most decisive problem of philosophy, to point to a single way of apprehending the most decisive problem of philosophy. Is it justified? Is it justified? Give reasons. 150 words, 15 marks. 150 words, 15 marks. So with that, we come to an end of lecture 13, picture theory and logical positivism. Lectures revise karte rahiye, questions ke answers likhte rahiye. Okay, thank you very much. Namaskar.